संडे का दिन है दोस्तों, और अभी मैंने ब्लॉग स्टार्ट किया है। बाइक मेरी बड़ी ख़राब हो गई है, डबल स्टैंड उसका ख़राब है मेरी स्प्लेंडर का, और आगे का शॉकर लीक है। अगर करवाएंगे नहीं, आराम करते रहेंगे तो फिर टाइम मिलेगा नहीं। अभी शॉप पे आया हूँ, काम ही चल रहा है। मैं अपने फ़ोन से ब्लॉग कर रहा हूँ। ये मेरा पास रेडमी का फ़ोन है। अमित जी की भी बाइक खड़ी हुई है अंदर। और सब बाकी ठीक है, मैंने बताया था। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय। आगे आगे इसी रोड पे ना, चलो। तो दोस्तों, डबल स्टैंड लगाना कितना दिक्कत है। आप बताओ, आप कैसे हो गया? सब बढ़िया है। क्या क्या करवा दिया, क्या जोड़ दिया? अभी जोड़ के तो पता नहीं क्या जोड़। आगे का शॉकर भी लीक है। आपका ठीक है? ये अमित जी की बाइक खड़ी है। डेली व्लॉगिंग करना ना इतना आसान नहीं है। और बताओ, आप बताओ। मैं तो ठीक हूँ। ये देखो नया वाला स्टैंड।